हेलो यूट्यूब फैमिली, नमस्कार और प्रणाम भैया। जितना भी मेरा वीडियो देख रहे हैं प्लीज़ मेरे वीडियो को देखिए और सब्सक्राइब लाइक करिए भैया और वॉच करिए पूरा वीडियो को। आज शिवरात्रि के दिन आप लोगों को बधाई देना चाहता हूँ। जो भी मेरा वीडियो देखे, भगवान उनके भोलेनाथ परिवार को आगे यूट्यूबर बना दे, इतना आशीर्वाद दे हे प्रभु। क्योंकि भैया पंखा बंद कर दिया ना, 3 मिनट का वीडियो बनाऊंगा शॉर्ट, जो यूट्यूब से नया ऑप्शन आया है कि 3 मिनट का शॉर्ट बनाइए। और 3 मिनट के वीडियो में पूरा लाइव के बारे जानकारी दूंगा मैं, क्योंकि काम से आया हूँ और वीडियो देखे होंगे। लंच का वीडियो है, उसमें छोड़ा हूँ, काम करके आया था भैया, मजदूरी क्या करे। पूरा चैनल मेरा चेक करके देखिए ना, पूरा समझ में आ जाएगा लाइफ में कैसे स्ट्रगलर करके बच्चे को और बीवी को खिलाते पिलाते हैं। ये भी देखो, अभी सोई हुई है, सुना झूठ बोल रहे, कह रहा है कि हम बउआ के दूध पिला रहे हैं। ये पिलाओ यार, ये भी शर्माता है, क्या करे बताइए। और अभी एक भाई थे मिंटू भैया, मिंटू पासवान ऑफिशियल चैनल है मिंटू पासवान, उनको भी कुछ नहीं आता। वो भी जैसे उनको भी जानकारी नहीं है कोई किसी चीज़ के बारे, यूट्यूब के बारे में। उनको भी थोड़ा वीडियो छोड़ के आए और हम भी सोचे कि भैया लोग के जानकारी दे दें। चार्ज में था मोबाइल, इसलिए भैया लाइफ में हम इतना ही कहना चाहते हैं कि प्लीज़ जो भी युवा साथी है, हमसे छोटे थोड़ा, जैसे एज में 18-19 के हो गए, वो लोग तो भाई पूरा जम के पढ़ाई करो। 9th 10th वाला और 11 क्लास 12 क्लास, ये लोग तो पूरा मदद करो भाई, पूरा मतलब मेहनत करो। और किसी लड़की वड़की के चक्कर में मत पड़ना भाई, लाइफ बर्बाद हो जाएगा। सही कहता हूँ मेरा, क्योंकि ये स्ट्रगलर और मेहनत अभी से चालू हुआ है यूट्यूब पे। और यूट्यूब पे पूरा वीडियो हम पूरा लोगों को लाइव के बारे में बताएंगे भैया, कैसे जीते हैं, कैसे खाते पीते हैं, बस यही जानकारी दूंगा। और नहीं मिले के बाद तो भैया, मिले के बाद भोजपुरी में कह रहे हैं, मिलना है तो बख्तियारपुर आ जाइए।